मौसम बदलने के साथ ही आपको कई तरह की स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सूखी खांसी भी इनमें से एक है। जब किसी को सूखी खांसी होती है तो वह काफी तकलीफदेह होती है। तो चलिए जानते हैं सूखी खांसी से निजात पाने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूखी खांसी को दूर करने में मदद करते हैं। सूखी खांसी के तुरंत इलाज के लिए थोड़ा सा अदरक चबाएं। एलोवेरा में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूखी खांसी से आराम दिलाने में मदद करता है। इसका सेवन करने के लिए एलोवेरा जूस में शहद में मिलाकर पिएं। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह गले के इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। इसके लिए 1 गिलास दूध में हल्दी पाउडर डालकर पिएं। आप इनके साथ शहद भी मिला सकते हैं। यह सूखी खांसी को दूर करने में मदद करता है।